अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ बहुत ही अमेजिंग रेमेडी शेयर करूंगी। सर्दियां आते ही नज़ला ज़ुकाम आम हो जाता है और खांसी भी लोगों का बुरा हाल कर देती है। अगर आपको भी हर बार यही मसला पेश आता है तो ये रेमेडी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो चलें रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए मैंने 50 ग्राम सूंठ ली है। यह खुश्क अदरक होता है। 50 ग्राम ही हमने काली मिर्च ली है। तीसरा इंग्रेडिएंट है सुरंजा शीरी। ये भी हम 50 ग्राम ऐड करेंगे। तीनों चीज़ें हम वज़न लेनी है। सूंठ और सुरंजा शीरी आपको पंसार शॉप से आसानी से मिल जाएंगी। अब इन्हें ग्राइंडर में डाल लेंगे। इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे जब तक ये फाइन पाउडर की फॉर्म में ना आ जाए। इसकी एक खुराक से ही इंशाल्लाह फ़र्क पड़ेगा और सिरप से आपकी जान छूट जाएगी। हम सालों से ये रेमेडी इस्तेमाल कर रहे हैं और हमने जिसको भी बनाकर दी है उसको इससे बहुत आराम मिला है। आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको भी इससे आराम आ जाए तो वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट कर देना और अपनी दुआओं में याद रखना। अब इसको छान लेंगे। जो चीज़ें सही से ग्राइंड नहीं हुई इन्हें दोबारा ग्राइंड कर लेंगे। इसे छानकर फाइन पाउडर अलहदा कर लेंगे और जो बाकी रेशा रेशा बचेगा इसे फेंक देंगे। इसे हर कोई इस्तेमाल कर सकता है सिवाय जिन्हें ब्लड प्रेशर या हार्ट का इशू हो। इस फक्की के इस्तेमाल से आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी और नज़ला ज़ुकाम से भी आराम आ जाएगा। आपने 1/4 टीस्पून दिन में 2 मरतबा पानी के साथ खानी है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।